कभी आपने कुछ ऐसे डॉक्टर को देखा है जो स्टेथो से ऐसे ऐसे करते हैं और पेशेंट को चेक करके डायग्नोस बना लेते हैं? बीइंग ए मेडिकल स्टूडेंट मुझे तो किसी ने बताया नहीं। आ जाओ मैं बताता हूँ। डिपेंडिंग अपॉन द कंप्लेंट्स ऑफ पेशेंट, निमोनिया, अस्थमा, ब्रोंकाइटिस। लेट्स सी लुक एट द साउंड।